ये डॉक्टर कहता है इतनी जल्दी में कहाँ जा रही हो, मेरे केबिन में आना। तब ये नर्स कहती है आप बुलाओ और मैं ना आऊं, ऐसे कैसे हो सकता है। फिर ये डॉक्टर नर्स को लेके अपने केबिन में जाता है और वहाँ नर्स से कहता है तुम इतनी दूर क्यों खड़ी हो, मेरे पास आओ। और फिर अपने गोदी में बैठा देता है और कहता है अगर तुम्हें भी प्रमोशन चाहिए तो जो मैं चाहता हूँ वो तुम्हें करना पड़ेगा। अब आगे जो नर्स के साथ हुआ उसे देख के तो आप दंग रह जाओगे, लेकिन उससे पहले अगर आप इंडिया से हो तो प्लीज वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और कमेंट्स में जय हिंद जरूर लिखना। फिर तभी वहाँ वार्ड बॉय पुलिस को लेके आ जाता है। तब नर्स इंस्पेक्टर से कहती है सर ये डॉक्टर मेरे साथ जबरदस्ती कर रहा था और हमारे मना करने पे हमारी डिग्री कैंसिल करने की धमकी देता।